हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube चैनल शर्मा रियल एस्टेट एंड बिल्डर। आपके लिए लेके आया है एक 2 BHK का फ्लैट जो कि उत्तम नगर वेस्ट मेट्रो स्टेशन से 800 मीटर की दूरी पर है। 800 मीटर की दूरी पर है, मेन रोड के ऊपर है। और ये जो साइड है हमारी, ये है शुक्र बाजार मेन रोड के पास। शुक्र बाजार फ्राइडे मार्केट लगती है यहाँ पे, बहुत अच्छी लोकेशन के ऊपर है और सबसे कम प्राइस के अंदर में शर्मा रियल एस्टेट एंड बिल्डर आपके लिए लेके आता है बहुत अच्छे फ्लैट की अगर मैं बात करता हूँ तो ये 60 गज में है, बहुत अच्छी लोकेशन पर है। अगर मैं मार्केट की बात करता हूँ तो फ्राइडे मार्केट यहाँ पे बहुत पास में है। और अगर मैं मेट्रो की बात करता हूँ तो मेट्रो यहाँ से 800 से 900 मीटर की दूरी पर है। तो आइए दोस्तों, अब मैं आपको दिखाता हूँ ये फ्लैट। हमने ये फ्लैट आपके लिए कैसा बनाया है और क्या क्या चीज़ें इसमें आपको मिलने वाली है। तो दोस्तों ये है हमारा एंट्रेंस। इस एंट्रेंस के अंदर में अगर देख रहे हैं तो ये हमारा गेट लगा हुआ है, मेन डोर है। 8 फुट की हाइट के साथ में ये मेन डोर आपको मिलता है। तो दोस्तों हम आ चुके हैं अपने ड्राइंग रूम के अंदर। ड्राइंग रूम जो आप देख रहे हैं ये है हमारा ड्राइंग रूम। और ड्राइंग रूम की अगर मैं बात करता हूँ इसके साइज की, तो साइज हमारा 10 फुट बाई 15 फुट 10 फुट बाई 15 फुट का ये पूरा ड्राइंग रूम है। नीचे अगर देख रहे हैं तो यहाँ पे वुडिंग टाइल लगी हुई है, अच्छी फ्लैट फ्लोरिंग टाइल है। आप देखने में वीडियो के अंदर में देख रहे होंगे काफ़ी अच्छी डिजाइन के साथ में आपको मिल रही है। तो दोस्तों अगर मैं करता हूँ इसके वॉलपेपर की बात, तो यहाँ पे 3D वॉलपेपर लगाया गया है, सुंदर डिजाइन के साथ में है। अगर डिजाइन देख रहे हैं तो अच्छा डिजाइन है। और अगर मैं बात करता हूँ इसके पैनिंग टेबल की, तो यहाँ पे आपको LED पैनल लगा हुआ दिख रहा होगा, अच्छे शोकेस के साथ में मिल रहा है, अच्छी डिजाइन के साथ में आपको मिल रहा है ये सेट। अगर मैं करता हूँ इसके सीलिंग की बात, तो सीलिंग के ऊपर में आप देख रहे होंगे अच्छा डिजाइन है। आगे POP का काम अच्छा डिजाइन के साथ में आप देख रहे होंगे। और ऊपर अगर देख रहे हैं तो इसके साथ में आपको झूमर लगा हुआ मिलेगा, पंखे भी आपको लगे हुए मिलेंगे। अगर लाइटों की बात करता हूँ तो लाइटें LED लाइटें इसके अंदर में लगाई गई हैं बहुत अच्छे डिजाइन के साथ। तो दोस्तों ये ड्राइंग रूम के साथ ही आपको एक हमारा अटैच बाथरूम मिलेगा जो ड्राइंग रूम के साथ में है और अच्छे डिजाइन के साथ में। अगर आप ये बाथरूम को देख रहे हैं तो बाथरूम हमारा 5 फुट बाई 7 फुट का ये पूरा बाथरूम आप अच्छे से देख रहे होंगे। और ऊपर लाइटों का काम भी अच्छा किया गया है। तो आइए दोस्तों, ये ड्राइंग रूम के साथ ही मैं आपको अब दिखाता हूँ इसकी किचन। ये किचन का साइज हमने कितना बनाया और कैसा बनाया है वो मैं आपको दिखाता हूँ। किचन का साइज अगर देख रहे हैं तो किचन का साइज हमारा 6 फुट बाई 8 फुट की ये पूरी किचन है। खुली किचन बनाई गई है, अच्छे डिजाइन के साथ आपको देने की कोशिश की गई है। अगर मैं करता हूँ इसके अलमारियों की बात, तो यहाँ पे आपको बर्तन रखने के लिए अच्छे रैक मिलेंगे। अगर मैं बात करता हूँ इसके ऊपर डिजाइन की, तो यहाँ पे आपको ये खिड़कियाँ लगी हुई मिलेंगी और अच्छे डिजाइन के साथ में आपको ये लगी हुई मिलेंगे। यहाँ पे चिमनी लगा के हम देंगे जो कि हमारी इसके साथ में अटैच मिलेगी, आपको कुछ भी लगाने की जरूरत अलग से नहीं पड़ेगी। और अच्छे डिजाइन के साथ में बना के आपको शोकेस देने की कोशिश की गई है। तो दोस्तों किचन में आपने कहीं पे देखा नहीं होगा कि यहाँ पे हमने फॉल सीलिंग का काम भी अच्छा किया हुआ है और LED लाइट लगा के आपको दे रखी हैं जो बहुत अच्छी डिजाइन के साथ हैं। कभी भी आपको लाइटें बदलने की जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि लाइटों की जो गारंटी है हमारी, ये 2 साल की गारंटी है। ऑन साइट सर्विस मिलेगी, कहीं भी आपको ऐसा देखने को नहीं मिलेगा। यहाँ पे अगर बात करें इसके स्विचिंग की, तो स्विचिंग भी हमारे गारंटी के लगे हुए हैं, इसमें आपको कोई भी बदलने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो दोस्तों ये जो देख रहे हैं ये है हमारा पैसेज एरिया। और पैसेज एरिया के साथ में ही आपको मैं चलता हूँ फर्स्ट बेडरूम के अंदर। तो दोस्तों आ चुके हैं हम फर्स्ट बेडरूम के अंदर। फर्स्ट बेडरूम के अंदर में अगर आप देख रहे हैं इसका स्पेस, तो स्पेस काफ़ी खुला है। 10 फुट बाई 12 फुट का ये रूम है, बहुत अच्छा डिजाइन के साथ में बनाया गया है। और अगर नीचे फ्लोरिंग देख रहे हैं तो फ्लोरिंग का काम भी इसमें काफ़ी अच्छा, और टाइलें जो आप देख रहे होंगे बहुत अच्छे डिजाइन के साथ में आप देख रहे हैं। तो दोस्तों अगर आप देख रहे हैं इसका वॉलपेपर, तो वॉलपेपर भी आप देख रहे होंगे काफ़ी अच्छा डिजाइन के साथ में आप देख रहे हैं, बहुत अच्छे डिजाइन आपको देखने को मिल रहा होगा। तो दोस्तों अगर आप देख रहे हैं इस रूम के साथ में ये अलमीरा भी आपको साथ में मिलेगी। और अलमीरा का साइज देख रहे हैं तो ये पूरा 9 फुट के अंदर में बनाया गया है, 9 फुट बाई
6 फुट की ये पूरी अलमीरा है। इसी के साथ में आपको एक ड्रेसिंग टेबल मिलेगा। ड्रेसिंग टेबल भी इसके साथ में अटैच किया गया है, अच्छे डिजाइन के साथ में। शीशा आपको लगा हुआ दिख रहा होगा। और इसमें अगर आप देख रहे हैं आपको सीलिंग का काम, तो फॉल सीलिंग का काम भी काफ़ी अच्छे डिजाइन के साथ में किया है। और लाइटें इसकी जो लगी हुई हैं ये हमारी एलईडी लाइट है, एलईडी लाइट है। और अगर आप इस बेडरूम के साथ में अगर देख रहे हैं इसका वेंटिलेशन, इसी बेडरूम के साथ में एक वेंटिलेशन मिलता है जो सॉकेट के साथ में कनेक्ट है। तो दोस्तों जैसा आप देख रहे होंगे ये है हमारा दूसरा बेडरूम। दूसरा बेडरूम भी काफ़ी खुला और बड़ा बेडरूम इसके साथ मिलने वाला है। फ्लोरिंग का काम देख रहे हैं तो फ्लोरिंग टाइल आप देख रहे होंगे काफ़ी अच्छी सुंदर डिजाइन के साथ है। अगर आप देख रहे हैं इसका वॉलपेपर, तो वॉलपेपर भी अच्छा डिजाइन आपको दिख रहा होगा, अच्छे डिजाइन के साथ में। और 3D वॉलपेपर लगाया गया, 3D वॉलपेपर है। आपकी चॉइस के अनुसार भी मैं इसको लगा सकता हूँ। अगर आप चाहते हैं ये वॉलपेपर बदलना तो मैं इसको बदल के भी आपको दूसरा दे सकता हूँ। अगर आप देख रहे हैं इसका सीलिंग के, तो इसके अंदर में आपको पीओपी का काम काफ़ी अच्छा सुंदर डिजाइन के साथ आप देख रहे होंगे। तो दोस्तों एलईडी का काम भी इसके अंदर में काफ़ी अच्छा किया गया है। तो दोस्तों अब मैं बताता हूँ इसके साथ में एक टॉयलेट भी इसके साथ अटैच मिलेगा जो दूसरे बेडरूम के साथ अटैच है। तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं टॉयलेट, तो टॉयलेट का साइज हमारा काफ़ी अच्छा है और स्पेस आपको काफ़ी मिलेगा जो खुला है आपको इसके साथ में मिलने वाला है। जैसा कि आप देख रहे होंगे इसमें टाइलें लगी हुई, तो टाइलें भी हमारी पूरी हाइट के साथ लगी हुई हैं और अच्छे डिजाइन के साथ में लगी हुई है। तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे होंगे इसका वेंटिलेशन, तो वेंटिलेशन भी आपका ये खिड़कियां लगी हुई दिख रही होंगी। अगर आप देख रहे हैं ऊपर, तो यहाँ पे आप अपना एसी फिट कर सकते हैं। एसी के लिए एमसीबी आपको लगी हुई मिलेगी। अगर आप देख रहे हैं इसका ये डिजाइन, तो डिजाइन के साथ में आपको ये माइका लगी हुई है, दोनों साइडों के अंदर में आपको लगी होगी और अच्छे डिजाइन के साथ में आपको दिख रही होगी। तो दोस्तों अब चलता हूँ मैं इसके वॉशिंग एरिया की तरफ। तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे होंगे इसकी बालकोनी अच्छे और सुंदर डिजाइन के साथ है। अगर आप रेलिंग देख रहे हैं तो ये स्टील की रेलिंग लगी हुई है। दोनों साइडों में आप देख रहे होंगे यहाँ पे आपको जो टाइल्स दिख रही होंगी, ये टाइलें आपको दोनों साइडों में मिलेंगी और अच्छे डिजाइन के साथ में आपको ये मिलती हैं। और अगर आप चाहते हैं अपनी धूप वगैरह लेने के लिए, तो यहाँ पे चेयर लगा के भी आप बैठ सकते हैं बालकोनी की तरफ। तो दोस्तों कैसी लगी ये आपको वीडियो और कैसा लगा आपको ये फ्लैट की जानकारी आपको पूरी दे दी गई है। और ये जो फ्लैट है ये 60 गज के अंदर में बना हुआ है, मेट्रो से 800 मीटर की दूरी पर है। मार्केट यहाँ से मुश्किल से 5 मिनट के वॉकिंग पे है, 20 फुट के रोड के ऊपर में बना हुआ है। और फ्लैट के साथ ही आपको ये जो है यहाँ पे पार्किंग मिलती है, गाड़ी पार्किंग के साथ में ये सेट मिलता है। मेट्रो से बहुत कनेक्टिविटी, बहुत अच्छे लोकेशन के ऊपर में बना हुआ है, 20 फुट का रोड है और पूरी पार्किंग है। इसमें कोई भी आपको बच्चा फ्लैट नहीं मिलने वाला है। हमारी जो वीडियो है ये आपको कैसी लगती है कमेंट करके बताएं और शेयर जरूर करें। फ्लैट के बारे में आपका दोस्त या आपका कोई रिश्तेदार अगर उत्तम नगर के अंदर में कोई फ्लैट देख रहा है तो सामने दिए गए नंबरों पर कॉल करें। इसका जो मैं प्राइस आपको बताने वाला हूं, प्राइस हमारा काफ़ी कम रखा गया है। कहीं पर भी इतने कम रेट में 60 गज का फ्लैट आपको कहीं भी मिलने वाला नहीं है। सिर्फ आपको मिलेगा तो शर्मा रियल एस्टेट एंड बिल्डर के पास। शर्मा रियल एस्टेट एंड बिल्डर आपके लिए फ्लैट लेके आता है। और अभी हमारी काफ़ी साइटें तैयार हो चुकी हैं जो कि वीडियो आप आने वाले समय में दूसरी वीडियो के अंदर में आप देखेंगे कि काफ़ी सेट हमारे अच्छे बनकर तैयार हो चुके हैं। इसका जो प्राइस है ये है 30 लाख, 30 लाख रुपए के अंदर में ये फ्लैट आपको मिल जाएगा गाड़ी पार्किंग के साथ में। अगर आप गाड़ी पार्किंग नहीं लेते हैं तो इसके अंदर में 1 लाख रुपया कम हो जाएगा। तो दोस्तों आगे आने वाले समय में आपको अच्छी वीडियो मिलेंगे, अच्छे फ्लैट देखने के लिए मिलेंगे। शर्मा रियल एस्टेट एंड बिल्डर आपको लाता रहेगा अच्छे फ्लैट। और इस वीडियो को शेयर जरूर करें, कमेंट करके बताएं दोस्तों कैसा लगता है आपको ये फ्लैट। धन्यवाद, थैंक यू।